क्या आप सर्दी के साथ साथ होने वाली सूखी खांसी से परेशान हो तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। डे 3 ऑफ 30 डेज 30 कॉमन सिरप नॉलेज। मार्केट में आज तक इंडेक्स के नाम से आने वाली ये मेडिसिन 3 फार्मूले में आती है: क्लोरफेनामाइन मैलेट, डेक्स्ट्रोमेथार्पन हाइड्रोब्रोमाइड और फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड। आज तक इंडेक्स सिरप का यूज हल्का सर्दी के साथ साथ होने वाली खांसी से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। क्लोरफेनामाइन मैलेट एक एंटीहिस्टामाइन दवा है जो कि एलर्जी के सिम्टम को दूर करती है, जैसे कि नाक और आंखों से पानी आना, छींके आना। डेक्स्ट्रोमेथार्पन हाइड्रोब्रोमाइड एक कफ सप्रेसेंट है जो कि कॉमन कोल्ड और फ्लू से होने वाली खांसी को ठीक करता है। फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड एक नेजल डिकंजेशन है जो कि बंद नाक को ओपन करता है। वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को शेयर जरूर कर देना और ऐसे मैजिक मेडिसिन नॉलेज के लिए हमें फॉलो जरूर कर देना।